Hi friends, we have Neha with us today, who has just cleared IBPS PO and IBPS SO. So congratulations, Neha. Neha is here with us to share her strategy, her preparation, her challenges, and everything about it. So welcome to this program, Neha. Please start by introducing yourself briefly. Thank you, sir, for giving me this platform. It's such an honor to talking to you. So my name is Neha Sharma, and I'm from Yamunanagar district, Haryana. And I have started preparing from these exams. Actually, I have given exams from 2017, but started preparing actually from 2020. So in 2020, I have started preparing this exam with full determination. And that was the year, I can say, which came fruitful in this year, in 2022. And I have done my BTech in Computer Science and Engineering in 2015. I have done MTech in Computer Science and Engineering in 2017. And after that, from 2018 to 20, I have worked as an assistant professor in an engineering college. After that, I have preparing for this exam. And this year, I have cleared IPS SO, IPS PO, and the IPS clerk also. So we can say that it was your second sincere attempt. So 20 means you must have taken it in 20, and then you took it in 21, and then you cleared it, right? Yes, sir. But I have also took it seriously in 2018-19, but was working. So didn't give that much time, which this exam needed, I think. That's why I have cleared the IPS SO pre-mains and given first interview in 2019 and out in finalist. Then in 2019 also, I have cleared IPS PO pre-mains and given interview in 2020 as well and out in finalist. So this year, this was my fourth and fifth interview individually for PO and mains. So that was the reason that I can say that this is my sincere attempt. But yes, I was trying very hard from since I was working. Mm-hmm. Working along with preparing for the job. And you know, many of students do it, and many of them manage it. For some others, yes, it's a little more challenging. So people have different opinions, because leaving a job and then doing it full time is also a bit of a challenge. So how difficult was it for you to take this decision to leave your job? So first of all, in 2019, I was very happy that I could clear a single pre-mains. Then that was my first interview. I was very excited. So वो result मेरे को इतना affect नहीं किया, because मुझको लगा कि first attempt है, हो गया तो मैं ठीक है, मैं करती हूँ ये वर्क. और बिकॉज माई स्टाफ, जो मेरे कलीग्स थे, वो भी काफी सपोर्टिव थे. माई एचओडी मैम वॉज वेरी सपोर्टिव, सो मुझे इतना फील नहीं हुआ. तो मैंने कंटिन्यू रखा, तो पढ़ने का टाइम भी मिल जाता था. बट डोंट नो व्हाट हैपेंड. यस, आई थिंक, आई डोंट नो, बट यस, इन 2020 व्हेन आई क्लियर्ड द आईपीएस पीओ मेंस, देन आउट इन फाइनलिस्ट सेकेंड टाइम, that really hurt me, I can say that. And also that was a corona year. Corona came in March, I think. So in 30th April was my that was a contract based job actually. So 30th April was my contract ending, and I have option to join again, but I didn't, because I wanted to prepare this time. Was just do or die situation. कि इस बार करके देखती हूँ, अगर हो गया तो ठीक है, अदरवाइज मैं स्विच कर दूंगी और मैं छोड़ दूंगी पूरी तरह से दूसरी लाइन, बिकॉज मेरे लिए शायद नहीं बनी है लाइन. लेकिन फिर मेरे को लगा कि नहीं, फिर मैंने 2020 में पूरा सर जितना हो सकता है, जो सब कहते हैं आइडल सिचुएशंस, इंटरव्यू सुन के, इतना सब कुछ सुन के करा. बट 21 में जो रिजल्ट आया सर, कि 0.7 से रहा था सर मेरा वो जनरल कैटेगरी में, 47.89 वाज़ द कट ऑफ, और मेरे थे 47.20. सो दैट रियली हर्ट मी सर, बिकॉज 2020 वाज़ द ईयर कि मैंने पूरा डेडिकेशन दिया. 9 to 5 जैसे जॉब होती है, उससे भी ज्यादा, 8-8, 10-10 घंटे पूरा पूरा दिन. तो वो बहुत ही ज्यादा हर्ट किया सर. और 1 अप्रैल 2021 को रिजल्ट आया था. थर्ड अटेम्प्ट था ओवरऑल आईपीएस के लिए, बट सेकंड था पीओ के लिए, इंटरव्यू के लिए सेकंड इंटरव्यू था मेरा वो. और सर 24 अप्रैल को मेरी मैरिज थी दैट सेम ईयर, लास्ट ईयर. सो दैट वाज रियली वेरी लाइफ चेंजिंग मोमेंट फॉर मी, बिकॉज दोनों ही चीजें बहुत इंपॉर्टेंट थी, बिकॉज मैंने करियर को भी उतना सीरियस लिया था. एंड यस, दैट फेज वाज रियली इंपॉर्टेंट.
फिर 2021 में शादी हो गई. देन हस्बैंड वाज सपोर्टिंग मिले सर, बिकॉज उसके बाद काफी डिपेंड करता है. पहले पेरेंट्स बहुत सपोर्ट किया सर, मेरे पेरेंट्स ने ही सपोर्ट किया तभी मैं इतना आगे आ पाई. देन हस्बैंड ने सपोर्ट किया, मेरा मन नहीं था 2021 का ट्राई करने का, बिकॉज 0.7 से रहना सर बहुत डिफिकल्ट था मेरे लिए मूव ऑन करना. मुझे लगा कि शायद एग्जाम मेरे लिए है ही नहीं, बिकॉज मैंने पूरा डिवोट कर दिया कि सब कुछ तो कर दिया, वो और क्या बचा है जो मैं कर सकती हूँ. लेकिन फिर लगा कि शायद कुछ गलतियां हैं जिनको मैं शायद रेक्टिफाई कर सकती हूँ. और फिर मेरे हस्बैंड ने भी काफी सपोर्ट किया. मेरा मेन मोटिव जो मेरे को लगा जो गलती थी वो मेंस के मार्क्स थोड़ा वैसे 12 मार्क्स अबव थे, बट फिर भी मुझे लगा कि इतने मार्क्स अबव होना शायद जरूरी नहीं है. तो मैंने डिस्क्रिप्टिव पे काफी ध्यान दिया फिर 21 में, और काफी जो प्रॉब्लम्स मुझे लगी सर वो सारी रेक्टिफाई करी. देन 2022 में सर गॉड हैज बीन काइंड टू मी और मुझे ये सक्सेस मिली सर. वैसे जैसे आपने बोला कि यू मिस दैट एग्जाम बाय 0.7, इट रियली हर्ट यू बैड. आई फाइंड इट रियली अ लिटिल सरप्राइजिंग इन द सेंस दैट हैड यू लॉस्ट इट बाय 7 मार्क्स Would that have been better? मैं सबको बोलता हूँ, हमेशा बोलता रहता हूँ, 7 नंबर से छूटता तो अच्छा रहता क्या. 0.7 का मतलब है that you were in the race. In fact, you prepared to 21 precisely because of that reason. No, it hurts obviously. You were very close, but yeah, it happens. It's life, and you now cleared PO and SO. क्या प्लान है नेहा, क्या करना है? SO join करोगे, PO करोगे, बताइए. सर फिलहाल तो मैं काफी कुछ इनके प्रोज एंड कॉन्स पे देख रही हूँ, बिकॉज अलग अलग पर्सपेक्टिव है सबका जिससे भी पूछ रही हूँ. सम आर सजेस्टिंग मी पीओ, बिकॉज अभी तक सर मेरी फैमिली में कोई बैंकिंग में रहा नहीं है. सो ना ही मैंने बैंकिंग कल्चर इतना पास से देखा है. सो सबके अपने अपने ओपिनियंस हैं, और अभी ज्वाइनिंग में भी काफी टाइम है थोड़ा सा, इस बीच में मेरे सोचने का भी है. बट सारे क्राइटेरिया करके कंक्लूड करना चाहूंगी कि यस, पीओ एंड एसओ बोथ हैव डिफरेंट काइंड ऑफ वर्क लाइफ बैलेंस दे हैव, बिकॉज कहते हैं पीओ में थोड़ा वर्क लाइफ बैलेंस का इश्यू रहता है. बट सो वो सब ध्यान में रख के सर आई विल डिसाइड. अच्छा, तो अभी मतलब सोचा नहीं है, अभी तो यू जस्ट सेलिब्रेटिंग द सक्सेस एंड अभी देखा जाएगा. चलो चलो बढ़िया. हाउ डिफिकल्ट, हाउ डिफरेंट वाज इट दिस पीओ एंड एसओ प्रिपरेशन, बिकॉज अगेन वी हैव स्टूडेंट्स उस प्राइमरी ऑब्जेक्टिव इज पीओ बट दे स्टिल थिंक अबाउट कैन आई अपीयर फॉर द एसओ एग्जाम एज वेल. सो हाउ डिफिकल्ट और हाउ डिफरेंट वाज इट फॉर यू टू प्रिपेयर फॉर एसओ एज वेल अलोंगसाइड दिस पीओ, क्या डिफरेंस है ब्रीफली बता दीजिए बस. सर फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा मेन जो कंसर्न था वो पीओ ही था, मैंने पीओ के लिए प्रिपेयर किया. बट एज वो एज आई वाज फ्रॉम कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड, सो मैं आईटी ऑफिसर स्केल 1 के लिए भी एलिजिबल थी एसओ जो आईपीएससी कंडक्ट कराता है. एंड उसमें सर प्रीलिम्स तो सेम ही आता है, इवन 125 मार्क्स का आता है जैसा कि पीओ का प्री आता है. बट पीओ के प्री से थोड़ा सा हायर लेवल होता है और मेन्स से थोड़ा सा कम होता है सर, इन बिटवीन प्री एंड मेन्स होता है. देन वो तो मेरा सेम ही था सर, तो मैंने प्री के लिए तो कोई एक्स्ट्रा या अलग से कोई तैयारी नहीं करी. बट यस सर, एसओ मेन्स डिफरेंट होता है सर, उसमें प्रोफेशनल नॉलेज चेक होती है. इन दैट वी हैव 60 क्वेश्चन इन 45 मिनट्स एंड प्योरली इट्स योर सब्जेक्ट एरिया. सो बट दिस टाइम ऑल्सो आई डिडंट गॉट दैट मच टाइम टू प्रिपेयर फॉर एसओ, बिकॉज SO I think was 30th Jan and SO mains and PO mains were 22nd Jan. So I have just 7 days and in between I have prepared, or sir I can say that I have teach it in my college time. So I was a little bit familiar with the terms and know my basic computer science related things. So that I think also helped me in this mains, and so that I have cleared SO with the good margin. Cutoff was 39 and mine was 47, around 47.33 in final list. So I think that was also the reason. But अलग से मैंने just 3-4 days ही सर prepare किया. और yes sir, उसके लिए मैं कहना चाहूंगी कि जब मैं पढ़ भी रही थी या जब मैं study भी कर रही थी, मुझे पता था interview में basics तो पूछा ही जाता है, चाहे वो PO का हो SO का हो. So I have maintained a diary in which I have written all the short notes or important subjects sir, because in BTech we have read almost about 40 subjects. And it's not easy to remember all that subjects.
So there are only five, six subjects or major subjects which you have to cram, or I can say understand. So that I have written in diary. So before the mains exam, I just revised that diary, and that's it. So I didn't prepare that much for SSO especially, but yes, that diary I can say, or my experience has helped me in this exam. But I would have to give this to you that you cleared it by a huge margin. I mean, I think you mentioned 39 and 47. So it's a huge margin. You did not prepare. You cleared it by this margin. I don't know what you would have done had you prepared for it sincerely. Really well done. Congratulations. Yes, sir. But then you would advise people to actually give this exam, I mean, to appear in this, take this exam. Because the way you are mentioning, if you have a good background, you have studied properly, sincerely in your college, then it is some extra effort. The challenge would be that professional knowledge thing. So if you can manage it somehow, probably it's worth taking. So this is one question that people keep asking, dena chahiye, nahi dena chahiye. So yeah, I think you did really well. Yes, sir. I definitely suggest students to give this exam, because you have prepared for it and you have that caliber. If you have that caliber, so definitely I have same respect for PO as well as for SO, because both doing the great job and both are important for banks. And I think if you have that caliber, so you can, even I have special attachment for SO, because SO was the first pre, IPS SO pre that I have cleared in this preparation journey. I have given so many exams, so I don't remember the numbers now. So that really remember me that time of joy, because first pre sir ab bhi yaad aata, because uske baad bahut sare pre clear ho gaye, but wo jo khushi thi wo first pre ki wo bahut achhi thi sir, aur wo SO pre tha, and that was because of your playlist sir. At that time I have read the 2017 playlist for SBI PO. And sir, iska pre bahut means itna bhi easy nahi hota. So and cut off bhi ek baar to bahut high chali gayi thi, 125 mein se I think 90 was the cut off for pre. So yes sir, काफी क्योंकि post कम होती है sir, तो post कम होती है, so उसके according competition काफी high हो जाता है, तो pre clear करना is a big achievement I can say. So yes, that PO preparation helped me in this exam very widely. No, I understand. थोड़ा सा subjects के बारे में बात करते हैं नेहा. कैसे prepare किया, जो भी अपने subjects किए prepare कैसे करे. मैथ से स्टार्ट कर लेते हैं. क्वांट में आप कैसे हो? इंजीनियरिंग का बैकग्राउंड है आपका, आईटी का, तो यू हैड नॉलेज ऑफ सर्टेन थिंग्स ऑब्वियसली, बट इंजीनियरिंग का मैथ्स जो प्रॉपर मैथ्स होता है, एंड दिस एप्टीट्यूड इज अ लिटिल डिफरेंट. हाउ चैलेंजिंग वाज इट फॉर यू? हाउ डिड यू प्रिपेयर इट? हाउ डिड यू स्कोर? जस्ट शेयर एवरीथिंग विद अस. Sir, first of all, thanks to you. Because of you, I have cleared the, I can say, quant really. Quant was really very tough for me, I can say that. That was not my cup of tea, sir. Because it's really different, because you have that speed and accuracy at the same time. So it's very different from the, as it says that it's a 10th level math, but no, it's not like that much. But yes, when speed came, so you have to put that extra effort, which this exam demands. So from your playlist, from 2017 playlist, I have done very I can say decent in quants, because and in these four subjects, actually there are four main subjects as quant, reasoning, English, and general awareness. My favorite was reasoning and English. I was good at these two. And also general awareness was, I really like to do current affairs, and I love to read news. So that three parts means I love to do that. But yes, quant sir, मैं कहूँगी 2020 में मजा आने लगा करके. उससे पहले मैं struggle करती थी उसमें, because उसमें मैंने फिर काफी सर ज्यादा टाइम मेरा क्वांट नहीं लिया, बिकॉज मुझे पता था ये मेरा वीक एरिया है, सो आई हैव टू डू बेटर इन दैट एरिया. फर्स्ट ऑफ ऑल आई कैन से यू एवरी स्टूडेंट हैज टू डिवाइड इट इनटू थ्री पार्ट्स एक्चुअली. फर्स्ट इज वैदिक मैट्रिक्स व्हिच आई हैव लर्न्ड इन दिस ईयर, दैट
सबसे पहले आप वैदिक मैथ ट्रिक्स को देखिए कि उसमें क्या क्या है, मींस जैसे नंबर्स, प्ले विद नंबर्स एज यू से सर, प्ले विद नंबर्स, उसमें क्या है आपका, जैसे 5 से जो है 100 के अराउंड जो भी मल्टीप्लिकेशन आता है उस टाइप के स्क्वायर्स ऑफ नंबर्स, क्लोज टू 50, इस टाइप के आपको करने चाहिए. देन उसके बाद देन आता है रिमेम्बरिंग पार्ट कि 1 to 50 स्क्वायर आपको लर्न होने चाहिए. देन मैंने करे थे सर, 1 to 50 था मेरे को बाय हार्ट, वो अब तक याद हो गए थे. देन कहते हैं कि 1 to 30 का क्यूब्स होना चाहिए, मैंने 1 to 40 कर लिया था. देन टेबल्स, 3 थिंग्स आर, एंड फोर्थ इज परसेंटेज, यस सर, फ्रैक्शन लाइक 1/7. जो आपने सर वो प्लेलिस्ट बड़ी अच्छी है, उसमें आपने जैसे बताया 1/7 एंड 1/14 कैसे कोरिलेटेड है, सो इस टाइप से आप उसको लर्न कर सकते हैं. दैट्स द सेकेंड पार्ट. एंड सर थर्ड पार्ट इज योर चैप्टर्स, DI. मीन्स उसमें आपको जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसमें ऐसे आ जाएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन, नंबर सीरीज. बट सर अभी रिसेंट ईयर में जैसे पैटर्न बहुत चेंज हो गया है, जैसे मैंने एग्जाम देना स्टार्ट किया था और अभी 2022 में पैटर्न, मतलब पहले क्या होता था सिलेक्टेड आता था कि आपको पता है 5 5 5, ये 15 हो गए, ये तो आपके डन है कि नंबर सीरीज आ गया, क्वाड्रेटिक आ गया और ये सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन. बट सर अभी जैसे शिफ्ट वाइज चेंज होने लग गया है कि किसी में नंबर सीरीज आया, किसी में क्वाड्रेटिक आया, किसी में क्वाड्रेटिक नहीं आया तो नंबर सीरीज मिसिंग आ गया. सो सर उसके अकॉर्डिंग किसी ऐसे प्री कंसीव नोशन के साथ तो नहीं जा सकते, बट यस यू हैव टू प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट. एंड देन उसके बाद आप चैप्टर्स पे आइए. चैप्टर्स पे मुझे जो लगता है सर, जो मैंने प्रिपेयर किया, जैसे मैं इतनी अच्छी नहीं थी कह सकती हूँ क्वांट में, सो मैंने 3 चैप्टर पे सर मेन फोकस किया जो मस्ट है आई थिंक क्वांट के लिए, उसके बिना मतलब मेंस नहीं निकल सकता आई थिंक सो. बट यस सर, एक फर्स्ट ऑफ ऑल तो परसेंटेज है सर, क्योंकि DI में आप कहीं भी चल जाए कोई भी क्वेश्चन है, परसेंटेज मेन रोल प्ले करता है. देन सर प्रॉफिट एंड लॉस है, सो वो वैसे भी बैंकिंग में यूज होता है, प्रॉफिट एंड लॉस आपको आना भी चाहिए, बट यस क्वेश्चन पार्ट भी बहुत उसका इंपॉर्टेंट रहता है. एंड थर्ड इज सर एवरेज. एवरेज आपका DI में इतना वाइडली यूज होता है कि उसमें आप जैसे ग्राफ, बार ग्राफ है या लाइन ग्राफ है, उसमें आप उसको देख के एवरेज बता सकते हो. सो वैसे मतलब आपको स्पीड में भी हेल्प करता है प्री में, एंड मेंस में भी क्वेश्चंस में हेल्प करता है. सो सर ये 3 चैप्टर तो मस्ट डू है फॉर एनी स्टूडेंट आई थिंक. एंड यस नेक्स्ट आता है फिर जैसे अभी चैप्टर बेस्ड अगर बात करें, क्योंकि सर मैं कहूंगी जितने मैंने प्री दिए अब तक मैंने आई थिंक 35 तो आई थिंक लास्ट ईयर आई थिंक क्लर्क दिया था तो उसमें अटेम्प्ट कर रहे थे आई थिंक प्री में क्वांट में एक्चुअली. सो उसमें बट यस इन पीओ की अगर बात करें पर्टिकुलरली तो आप 25 तक कर सकते हैं जेन्युइनली, मतलब कोई अगर ज्यादा ही अगर कैट की प्रिपरेशन कर रहा है या कुछ है वो कर सकता है, बट यस नॉर्मल पीपल तो मुझे लगता है कि 25-26 उनका मैक्स अटेम्प्ट होता है क्वांट के लिए प्री में. सो उसमें सर इतना अर्थमेटिक पोर्शन आप नहीं कर पाते कि अर्थमेटिक के जो 9-10 क्वेश्चन अभी तक वो आते हैं, आगे का नहीं पता बट यस अभी तक तो आते हैं. बट सर इतना होना चाहिए कि मेंस में अगर उसके पूरे बेस पे कोई DI आ जाए सो आप कर सके. मींस ऐसा नहीं इजी सा क्वेश्चन है, टाइम स्पीड डिस्टेंस का, आपको डिस्टेंस का फॉर्मूला ही नहीं पता, सो इस टाइप का नहीं होना चाहिए हर एक का. क्योंकि सर जब मैंने स्टार्ट किया था व्हाइल आई वाज वर्किंग तो उस टाइम पे मैंने ऐसे किया था कि जैसे आपका एक लेक्चर देखा कोई भी, मैंने जैसे 19 वाला प्लेलिस्ट लिया था, 17 वाला प्लेलिस्ट लिया था, देन उसमें मैंने जितने भी क्वेश्चन देखे एक पूरा पढ़ा. उसके बाद सर फिर मैंने उसके बेसिस पे जितने भी क्वेश्चंस मुझे मिले, जैसे एक्सरसाइज शीट्स आती थी दोबारा तो वो एक्सरसाइज शीट्स में जितने भी क्वेश्चन थे या जो मेरे पास नोटबुक थी उसमें जितने भी उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे वो मैंने सारे करे सर. लेकिन ये स्टार्टिंग में किया, जैसे एक टॉपिक के टाइम स्पीड डिस्टेंस के या टाइम एंड वर्क के मैंने 200-300 जितने भी थे करे. उससे क्या हुआ सर, कंसेप्ट क्लियर हुआ. देन ऐसे ही प्रॉफिट एंड लॉस, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, इन सबके क्वेश्चन करे. बट जो मेन फोकस रहा फिर उसके बाद सर फर्स्ट 2 इयर्स कह सकती हूँ जब मैं वर्किंग थी तब मैंने अपना कंसेप्ट सारे क्लियर कर लिए थे. 2020 वाज द ईयर कि मैंने ज्यादा फोकस अपना मॉक्स पे रखा क्योंकि कंसेप्ट क्लियर हो चुके थे, सब कुछ आ चुका था और देन मैंने फिर मॉक्स से प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया था सर उस टाइम पे. यस तो ये क्वांट में है सर कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप वैदिक मैट्रिक्स करिए, सेकंड आप रिमेम्बर कीजिए जो भी चीजें आपको याद करनी है, थर्ड आप चैप्टर्स पे आइए, DI पे आइए और उनमें भी जो चैप्टर्स मेन है वो तो बहुत ही ज्यादा कीजिए बट बाकी भी कीजिए, मतलब ऐसा नहीं छोड़िए बाकी तो अपने. अच्छा, एक चीज बताइए, आपने पूरा किया था जैसे हमारा
यूट्यूब पे भी है बहुत सारा, प्रोग्राम के अंदर बहुत सारा मटेरियल है, ये आपने सारा कर लिया था क्वांट में? एकदम ऑनेस्टली बताइएगा, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ता? मैं ऑनेस्टली बताती हूँ सर, मैंने सारा किया था बिकॉज 2020 में किया था सर, उससे पहले नहीं किया था मैंने, क्योंकि 2020 में हो गया था कि क्या मिस्टेक, मैं आई विल नॉट लीव एनी स्टोन अनटर्न्ड, तो उस टाइम पे ये हो गया था सर कि अभी जैसे सारे कहते हैं ना कि आपको इतने क्वेश्चन करने, तो मैं करूंगी, आपने कहा था ये यूट्यूब लिस्ट देखनी है तो मैं देखूंगी, तो उसके बाद मैं देखूंगी मेरी क्या कमी रही, क्योंकि फिर तो मेरे पास अपने आप को क्वेश्चन करने का कोई चांस नहीं होगा ना, कि मुझे ये रिग्रेट नहीं रहना चाहिए कि मेरी साइड से अरे वो कर लेती तो हो जाता, सो दैट थिंग शुड नॉट बी देयर, कि लास्ट में आपको ये ना लगे कि अरे ये छूट गया, ये मैं कर सकती थी, और जब मैं वर्किंग नहीं थी तो ये भी गिल्ट नहीं आना चाहिए कि यार काम भी नहीं कर रही थी, अब तो ये भी नहीं कर रही थी और ये भी नहीं किया, फिर क्या किया। सो मैंने सारे किए सर, जैसे YouTube 17 में करा, देन वो तो मैं मतलब हर साल कह लो देख ही लेती थी जो चैप्टर मुझे अच्छे लगते, पहले तो एक बार तो पूरी देख ही चुकी थी, बट उसके बाद जैसे सिलेक्टेड थे कि किसी में जैसे मॉक दिया, कोई क्वेश्चन नहीं हुआ तो वो मैंने दोबारा देख लिया, जैसे ट्रेन वाला मुझे बहुत याद है कि ट्रेन में मैं बार बार कंफ्यूज हो जाती थी कि वो डिस्टेंस कैसे करना है, तो वो मैं वीडियो दोबारा देख लेती थी, जैसे मैंने पेड कोर्स लिया था 19 और 20 में, तो उसमें जो अब आता था, जो मैं 20 में भी जब मैं प्रिपेयर कर रही थी तो उसमें जब आता था वो मैं करती थी, एक्सरसाइज शीट जो दी जाती थी वो मैं पूरा करती थी, जो मेरा चैप्टर मतलब मैं करना चाहती थी, तो यस सर मैंने सारा मतलब क्वांट में मैंने बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट्स डाले हैं सर, काफी सारे क्वेश्चंस किए हैं और मॉक्स में भी किया, एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट था सर, एनालिसिस बहुत अच्छे से किया, सो यस सर। नहीं, जब जब देयर इज सम वीकनेस ऑफ योर, सो डिस्पाइट दिस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड, इफ यू फाइंड दैट अरिथमेटिक इज अ लिटिल टफर फॉर यू, यू हैड टू डू इट, सो यू मेंशनड अ फ्यू टॉपिक्स दैट यू डिड फॉर डीआई, प्राइमरली फॉर डीआई, सो इट्स देयर लाइक रेशियो, परसेंटेज, एवरेज, दे हेल्प इन डीआई अ लॉट इन डीआई, बट यू डिड नॉट लीव द अदर वंस एज वेल, दैट इज इंपॉर्टेंट. सो आई डू नॉट वॉन्ट दिस मैसेज टू गो आउट दैट Yes, sir. दीज थ्री, परसेंटेज, Definitely. एवरेज एंड सो यू Yes, sir. फोकस्ड मोर ऑन इट प्रोबेबली बिकॉज they help India or they form the foundation, but you did not leave anything. Yes. That's the reason I asked you, how much did you complete everything? So yes, you did complete everything. And after that, even if somebody is weak, it makes no difference. You would still be able to manage, and you managed it. Good, wonderful. Let's come to reasoning now. Reasoning mein bataiye, especially puzzles mein bataiye, reasoning mein pura bhi bataiye, but especially in puzzles, what did you, how were you in puzzles? Kaise manage kiya? सर फॉर पजल्स मुझे अच्छा लगता था पजल करना, बट उसके लिए स्टार्टिंग में तो सर आपको कहीं ना कहीं से गाइडेंस चाहिए, बिकॉज यस एट लास्ट इट्स अप टू यू कि आपको कितना आता है, आप कितना अच्छे से इंटरप्रेट कर पाते हो, कैसे पढ़ पाते हो, बट यस फर्स्ट यू हैव टू टेक अ गाइडेंस, और उसके लिए मैंने प्लेलिस्ट ही आपकी चूज करी थी, उसमें आई थिंक 20 के अराउंड वीडियोज हैं जिसमें 6 मिनट 7 मिनट ऐसे ऐसे वीडियोज हैं, और हर एक पजल टाइप को बताया हुआ है उसमें कि सर्कुलर, रेक्टेंगुलर, और काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, सो यू नीड सम स्टार्टिंग पॉइंट, तो वो स्टार्टिंग वहां से मिल जाती है, उसके बाद यू जस्ट हैव टू डू प्रैक्टिस। सो सर अगर जैसे आपने भी एक बार शायद एक लेक्चर में कहा था कि अगर आप दिन में 2 मॉक भी देते हैं तो 1 मॉक में 4 पजल होती हैं, देन अगर आप 2 मॉक देते हैं तो 8 होती हैं, तो आप उस ड्यूरेशन में चलिए आपने 2 कर दी जब आप कर रहे हैं, बट एनालिसिस के टाइम 2 करें, तो दिन में 8 पजल अगर आप कर रहे हैं, सो दैट्स ऑल्सो प्रैक्टिस। सो सर मेरा मेन मोटिव यही रहता था कि प्री के मॉक्स जब देती थी मैं, तो मैंने उसमें वो तो करना ही करना है, नेक्स्ट अगर कोई मुझे क्विज छोटी मोटी मिल जाती है, जैसे एप्स होती हैं काफी सारी तो उनके सब्जेक्टिव टाइप होते हैं तो वो कर लिए, तो मेरा मोटिव ये रहता था कि दिन में मैं कम से कम मिनिमम 10 पजल्स तो मुझे बनानी ही है प्री लेवल, जब प्री की तैयारी करूँ, बट हाँ मेन्स के लिए भी साइड बाय साइड थोड़ा हार्ड लेवल पे अगर पजल बनती है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसमें इतना टाइम का मैटर नहीं रहता, बट यस योर एनालिटिकल थिंकिंग उसमें चेक होती है, सो वो भी साथ के साथ रखा, बट यस सर मेरा मेन मोटिव रहता था कि मैं पजल्स अच्छे से करूं कि 10 मिनट्स में, फर्स्ट ऑफ ऑल पहले पहले तो आप टाइम नहीं देखते हो, 17-18 की बात अगर करूं मैं स्टार्टिंग में, अगर मैंने करा जब स्टार्टिंग में तो आप 5 मिनट्स भी ले लेते हो प्री लेवल पजल में, लेकिन धीरे धीरे सर अभी लास्ट में जब अभी मेरा 21-22 के एग्जाम्स जो दिए, 2021 के एग्जाम्स जो दिए, उसमें सर मैंने काफी अच्छे से पजल्स करी, और मेरा ऑलमोस्ट 1.5 मिनट में भी एक छोटी पजल बन जाती थी सर, सो मतलब मार्क करना इज अनदर थिंग, यस 2 and 2.5 मिनट में हो जाता था सर लास्ट तक आते आते। From 5 minutes, you said when you started prelims level puzzles, you took around 5 minutes.
when you started, and then it came down to 1.5 minutes. 1.5 minutes only, then you can do 4 or 5 puzzles and prelims, because it's just 20 minutes, so then you have to do other questions. Well, so that's pretty decent. You worked on it, and then this timing came down. You could do them much faster. What about the mains kind of puzzles? Did you do something in mains puzzles? Because there are people who just leave everything in mains puzzles. करने लायक नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है. कुछ किया था मेंस में पजल्स में? कितना किया था, कैसे पढ़ा था? Yes sir, I have done puzzles in mains. 2020 में भी किया था, 21 में भी किया था, और मैंने 2 marker puzzle ही करी थी. That's why I scored decently. होता है ना कुछ करने वाला? That is what I want to ask. ऐसा तो नहीं होता ना that कुछ कर ही नहीं सकते puzzles में mains में. कुछ ना कुछ ढूंढेंगे तो मिलता है ना. बिल्कुल सर, वही मेरे को आपकी बात, मतलब कि सबसे पहले ढूंढो इजी क्वेश्चंस कौन से. यू डोंट हैव टू जस्ट डू द हार्डेस्ट क्वेश्चन ऑफ द एग्जाम, यू जस्ट हैव टू फाइंड द इजीएस्ट क्वेश्चन ऑफ द एग्जाम. सो यस सर, मैंने वो इजीएस्ट क्वेश्चन ही ढूंढा सबसे पहले, कि जो मुझको देखने में लग रहा था इजी है. बट यस सर, कई बार बैकफायर, मतलब एक तो शायद एक मेंस में हुआ था कि मेरे को लगा इजी है, बट उसमें सारा टाइम चल गया सर. वो SBPO मेंस था, जिसकी वजह से मेरा PO का मेंस थोड़ा खराब हो गया था. बिकॉज मेरे को जो लगा कि बहुत इजी है, वो थोड़ा सा मेरे को टाइम रहते वो छोड़ देना चाहिए था. बट यस सर, जैसे आप कहते हैं कि अपने ऊपर भी लेना चाहिए कि मैं ये करके रहूंगी, मैंने इतनी प्रैक्टिस करी है, इतने साल हो गए करते करते, अब तो मैं ऐसे कैसे नहीं होगा. तो वो चीज मेरे को वहां पे फील हुई, तो वो मैंने, मेरी मिस्टेक रही सर वो वहां पे. सो उसको मैंने ओवरकम किया PO के मेंस में, क्योंकि आई थिंक जो SBI PO का मेंस था वो 2nd Jan को था, और IPS PO का 22nd Jan को था. तो 20 दिन थे सर बीच में, तो वो चीज मैंने यहाँ पे रखी. तो एक पजल जरूर मैंने इसमें करी, 2 marker थी सर, और बड़ा अच्छा लगता है सर करके, क्योंकि आपको पता है 15 मिनट्स के बाद आपको 10 मार्क्स मिलने वाले हैं इससे. और जब होती है, और सर सर्च को तो पता चल जाता है बीच में कि होने वाली है कि नहीं होने वाली है, मतलब 5-7 मिनट्स के बाद आपको पता चल जाता है. और उसके बाद भी अगर नहीं हो रही है तो मुझे लगता है कि 10 मिनट्स में छोड़ देनी चाहिए. 10 मिनट्स सर बहुत ज्यादा होते हैं, लगता है दूर से कि 60 मिनट्स हैं, बहुत टाइम है, बट वो वहां पे जाके बहुत कम लगते हैं. सो यस सर, देन रीजनिंग में मेरा क्रिटिकल रीजनिंग मैं कहूंगी अच्छा था, बिकॉज क्रिटिकल रीजनिंग मुझे करना, एक तो स्कोरिंग भी होता है सर, और ऊपर से उसमें आपका जर्नल ही रहता है, उसके लिए कोई सच एंड फॉर्मूला या कोई ऐसा नहीं रहता. और इंग्लिश उसमें बहुत मैटर करता है सर, मैं कोरिलेट करती हूँ इंग्लिश को और क्रिटिकल रीजनिंग को. बिकॉज आप इंग्लिश के लिए जैसे तैयारी करते हैं, उसके लिए आप एडिटोरियल्स पढ़ते हैं, रीडिंग करते हैं, तो आपकी रीडिंग स्पीड जितनी अच्छी होगी, एनालिटिकल थिंकिंग जितनी अच्छी होगी, आप क्रिटिकल रीजनिंग को उतने अच्छे से कर सकते हो. सो सर, वो चीज मेरे को क्रिटिकल रीजनिंग में काफी हेल्प करी, बिकॉज मेरी इंग्लिश ठीक ठाक थी सर. और देन आई हैव डिसाइडेड टू डू क्रिटिकल रीजनिंग फर्स्ट इन मेंस, बिकॉज जो क्वेश्चन मुझे लगता है इजी है वो मैं पहले कर लेती हूँ. लाइक अगर इनक्वालिटी आ गया, एक दो क्वेश्चन होते हैं. एंड देन यस सर, माय फेवरेट टॉपिक इज सिलोजिज्म इन रीजनिंग एंड प्री एज वेल एज इन मेंस. मेंस में भी शायद आया था सर इस बार. एंड रिवर्स सिलोजिज्म कैसा भी हो, बिकॉज ऑफ यू सर, आई मीन्स 2017 प्लेयर्स, आई हैव टू से टू ईच एंड एवरी स्टूडेंट, जस्ट सी द सिलोजिज्म वीडियो, दैट सच अ बाइबल फॉर सिलोजिज्म, आई कैन से दैट. बिकॉज सर उसमें इतनी अच्छी तरह से, उससे पहले मैं इतना कंफ्यूज होती थी, और मुझे आज भी वो ड्रास्टिक चेंज याद है अपने मॉक्स में, कि जब तक मैंने वीडियो नहीं देखी थी, देन उससे पहले मैं बहुत स्ट्रगल करती थी सिलोजिज्म. मुझे लगता था पता नहीं क्या है, कंफ्यूजिंग है, ये है, क्योंकि बहुत सारे सर उसमें टाइप्स आते हैं, वीडियोस बहुत ज्यादा है मार्केट में, मतलब इतना है कि पता ही नहीं चलता कैसे क्या करना है. बट जब मैंने देखा, बिल्कुल जेन्युइन था, लॉजिकल था, और उसमें ऐसा कोई भी क्रैमिंग वाली चीज नहीं थी कि आपको कुछ क्रैम करना है. सो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी, दैट्स व्हाई आई हैव डन बेटर इन सिलोजिज्म. और उसके बाद जो मैंने फर्स्ट ही मॉक दिया सर, आई थिंक 5 out of 4 और आई थिंक 5 out of 5, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, बट यस आई हैव डन इट करेक्ट. और वो बहुत अच्छी फीलिंग थी सर, कि मेरे को एक वीडियो देखने से मेरे को इतना अच्छा आउटपुट मिल रहा है, 5 marks. तो सर सिलोजिज्म मेरा बेस्ट था, मीन्स आई कैन से दैट. और हर टाइप का क्वेश्चन मैं कर लेती, बाद में ओनली फ्यू वाले भी आने लगे थे, वो तब नहीं थे, बट वो भी इजीली हो जाते थे बिकॉज ऑफ की कंसेप्ट क्लियर था उस टाइम पे. नहीं, इनफैक्ट नेहा, मैं बोल सकता हूँ कि अगर आपने भी रियलाइज किया होगा, नॉट जस्ट सिलोजिज्म, ये सारा सिलेबस ही, एक्सेप्ट फॉर प्रोबेबली जनरल अवेयरनेस, वहां पर यू हैव टू क्रैम सम थिंग्स, सभी कुछ लॉजिकल है, isn't it? आप कोई भी टॉपिक उठा के देखिए, पूरा एग्जाम ही लॉजिकल है. जो हम रूल्स वगैरह बना लेते हैं थोड़े बहुत, वो दैट इज ओके, बट don't you get this feeling that the exam in general is about logic and reasoning, everything, it's aptitude, no, you not have to make rules like that. Aapko syllogism se you started, you felt good,
वॉचिंग दैट, आपको मार्क्स भी आने लगे, बट उसने दिमाग और चीजों के लिए भी खोला होगा ना, कि थोड़ा सा दिमाग लगाओ, समझो, एंड फिर चीजें होने लग जाए. Definitely, sir. I have to say that because that was, I think, first or second video. फिर उसके बाद जो percentage देखा, then time and work देखा कि यारे formula तो इतना use ही नहीं हो रहा. Means आप just आपको think करना है और आपको ऐसे like you have to play with it. So वो चीज बहुत अच्छी लगने लगती है sir. Then you are enjoying that process. कि जब आपको पता है कि आपके पास राइट मोटिवेशन है, राइट गाइडेंस है और आप सही कर रहे हो, देन यू स्टार्टेड लविंग इट. और फिर आपको फ्रस्ट्रेशन नहीं होता, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि इतना कर लिया वो दिमाग थक जाता है. देन यू सर ऐसा हो गया था कि मैं नेक्स्ट डे के लिए वेट करती थी कि नेक्स्ट आए और मैं जस्ट मतलब एग्जाम दू या मॉक ट्राई करूँ कि आज देखती हूँ, क्योंकि देन मेरा परसेंटाइल भी सर ठीक रहता था. जैसे ऑली बोर्ड काफी टफ कहते हैं, लेकिन यस मेरा मैं ट्राई करती थी, मेरा 90% में ही आए, 90+ ही आए. देन यू फील कि हाँ अभी प्री में होने के चांसेस है, तब आप डर नहीं लगता आपको. और सर एक और चीज मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगी कि जो स्टूडेंट को शायद हेल्प करे, कि मैंने जो ये मैंने बताया कि जो आपको लर्न करनी है, जैसे कुछ चीज आपको लर्न, टेबल्स आपको आने चाहिए, रूट्स, क्यूब्स, तो उसके लिए मैं अपनी नोटबुक के फर्स्ट कुछ पेजेस या मैं A4 साइज शीट्स काफी यूज करती थी, तो उसमें मैंने वो लिख रखे थे सर, लाइक चार्ट. अगर आपके पास नोटिस बोर्ड है या कुछ भी है तो आप उस पर पेस्ट कर लीजिए, या फिर जो आप नोटबुक डेली देखते हैं वो अपने स्टडी टेबल पे रखा था सर. और उसको मेरा जैसे एक होता है ना कि स्कूल में जाने से पहले प्रेयर होती है और फिर आप स्टार्ट करते हैं कुछ भी, तो मेरा वैसे ही था कि मैं स्टडी टेबल पे जाती थी और सबसे पहले वो, चाहे मेरे को सर मुझे पता बहुत टाइम हो गया करते करते मेरे को याद है, फिर भी मेरा रिचुअल टाइप ही था सर वो, कि मैं हमेशा वो स्क्वायर्स, क्यूब्स, नंबर्स और कुछ थोड़े बहुत जो वैदिक मैट्रिक्स होते थे, लाइक मैं उसको भूल ना जाऊं, क्योंकि वो ट्रिक्स नहीं होते सर, वो लाइक आप बताते हैं कि उसके पीछे रीजन क्या है. जब आपको रीजन पता होता है तो आप वो चीज भूलते नहीं हो, ट्रिक्स है तो आप भूल जाते हो. सो यस मैंने कभी ट्रिक्स सर मेरे याद भी नहीं होती ट्रिक्स, तो मैं सही बताऊं जब काम होता है तो वो भूल जाते हैं. तो सर उसके लिए फिर मैंने वो चीज करा कि वो चीज मैं लिख के रखती थी जो इम्पोर्टेंट लगती थी और कभी भी लगती थी प्रिपरेशन में, कभी भी जैसे किसी ने कुछ अच्छा बता दिया तो वो लिख लिया वहां पे जहां पे मैं लिखती हूँ. और हर सुबह आके जैसे स्टार्टिंग में मेरा थोड़ा मटेरियल था तो 15-20 मिनट लगते थे रीड करने में, देन आई हैव दैट मटेरियल एंड आई यूज टू डिवोट लाइक 1 आवर. तो लास्ट तक 1 आवर हो गया था सर वो, इतना मटेरियल हो गया था मेरे पास जो मुझे आई थिंक आई हैव टू प्रिपेयर फॉर इट, और मैं को उसको डेली रीड करना ही करना है, भले मुझे पता है दैट आई हैव लर्नड इट और आई हैव समथिंग, बट यस वो मैं रिवाइज करती थी. एब्सोल्युटली राइट, बिकॉज़ रिवीजन के बिना रिटेंशन नहीं होगा. जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स अच्छे से पढ़ लेते हैं, दे अंडरस्टैंड एवरीथिंग, एंड से आई कैन नॉट रिटेन, आई कैन नॉट रिकॉल दैट पर्टिकुलर थिंग, दैट पर्टिकुलर यू नो मेथड, द वे यू डिड इट. What is the key is revision. So that's a wonderful idea. You said ki notebook ke shuru mein likh liya jo revise karna hai. To usse jab bhi main padhna start karungi, sabse pehle wo karungi, fir aage padhungi. Matlab this is revision so many times, multiple times. To kaise nahi yaad rahega, yaad rehna hi. Chaliye, bahut badhiya. English ke bare mein bataiye. Aapne bola aapki English naturally theek thi. Uske baad aapne kis cheez pe zyada kaam kiya, kaise kiya, including descriptive, likhte the, kaise karte the, kya padhte the, kya likhte the, just tell us everything. Yes, sir. First of all, my English was good, although, but yes, for this, mujhe ye pata tha that this exams need like reading habit mostly, not like grammar itna नहीं आता, बट यस यू हैव टू नो सम रूल्स, सम बेसिक ग्रामर, बट आफ्टर दैट यू हैव टू बी वेरी गुड एट रीडिंग, बिकॉज देन उसके लिए मैंने सर रत्नाभा सर का जो प्लेलिस्ट था वो काफी देखा है. उसमें सर आई थिंक एक प्लेलिस्ट है बेसिक ग्रामर रूल्स करके, वो काफी मैंने उसको उसके मैंने नोट्स बना लिए थे सर जो इम्पोर्टेंट था, जैसे वही मेरे को नोट करने की आदत है सर, सो वो मैं नोट कर लिए थे जो इम्पोर्टेंट रूल्स हैं. एंड देन उसके बाद एक बार वो रूल लर्न कर लिए तो कोई इम्पोर्टेंट मेजर एग्जाम होता तो 15-20 डेज पहले मैं वो पढ़ लेती थी एक बार कि उसको रिवाइज कर लिया. देन उसके बाद फिर इंग्लिश के लिए सर ये था कि न्यूज़पेपर था सर हिंदू मैं फॉलो करती थी, तो मैं उसमें एडिटोरियल वाला पेज, क्योंकि उससे सर जनरल अवेयरनेस भी होता है, then your reading habits होती है, vocab भी आपकी अच्छी होती है. So yes, I can say that कि उससे vocab मेरी काफी अच्छी हुई. वही कि जैसे काफी टीचर्स भी कहते हैं, जैसे रत्नाभा सर भी कहते हैं कि उसमें इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो होते हैं उसको आप नोट डाउन कर लीजिए, तो मेरी भी एक अलग डिक्शनरी बन गई थी सर इस टाइप की. अभी उसमें आई थिंक 800-900 वर्ड्स हैं जो मैंने सिर्फ हिंदू के एडिटोरियल्स पढ़ के लिखे हैं. सो दैट
ऑल्सो फील गुड कि आपको कुछ नया सीखने को मिल रहा है फ्रॉम पार्ट प्रिपेयरिंग, दैट ऑल्सो हेल्प्स यू इन लाइफ. सो यस सर, तो वो चीज मैंने करी कि एडिटोरियल लिखा. देन हाँ, डिस्क्रिप्टिव के लिए सर मैंने एडिटोरियल जैसे पढ़ती थी, देन आई हैव टू राइट इन नोटपैड और बिकॉज इट्स अ ऑनलाइन टेस्ट सो यू हैव टू बी ऑन अ कंप्यूटर, यू हैव टू राइट इट ऑन कंप्यूटर. सो उसमें मुझको था कि मेरे को उसमें नोट डाउन करना था, देन लेटर वाला पार्ट एंड एसे वाला पार्ट में काफी हेल्प हो जाता है उससे. So I have read it, write it there, and उसमें मैंने काफी help किया, उसको उससे काफी help मिली मुझे. नेहा, आपने बताया कि आप हिंदू पढ़ते थे and it used to help you with English as well as with general awareness. उसके अलावा भी आपने general awareness के लिए कुछ करा. How exactly did you prepare for general awareness and how good were you in general awareness? सर फर्स्ट जनरल अवेयरनेस मैंने दो तीन प्लेटफॉर्म्स चूज कर रखे थे जो मैंने यूज करे. देन फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट तो मैं व्हाट हैपेंड यस्टरडे वाला वाई वाला एक पार्ट है जो मेरी शाइन का वो फॉलो किया. देन सेकंड मैंने स्टडी आईक्यू के वीडियोस फॉलो करती थी सर, तो उसमें मैं डेली तो नहीं बट यस वीकली वाले मेरे को थोड़ा ठीक लगते थे. एंड मेरी जैसे मैंने बताया दैट आई हैव यूज टू राइट डाउन थिंग्स, सो सर मुझे राइट डाउन नोट डाउन करना ठीक लगता था. कईयों को नहीं भी लगता है तो वो पीडीएफ प्रेफर करते हैं, बट मुझे पीडीएफ से पढ़ना इतना मेरे केस में मुझे ठीक नहीं लगता था, तो मैं नोट डाउन ही करती थी. देन उसमें मेरा फिर रहता था कि तो वीकली में जो स्टडी आईक्यू के वीकली आता है वो देख लेती थी. एंड सर वन इम्पॉर्टेंट थिंग विच आई वॉन्ट टू शेयर, जीए में सर मेन रहता है रिटेन करना, एंड रिटेन होता है दोबारा दोबारा रीड करने से. उसमें सर मैंने जैसे 3-4 प्लेटफॉर्म चूज कर लिए जिसमें क्विज आती थी सर. सो क्विज पार्ट से क्या होता था कि डेली की क्विज आपको करनी है, देन उस क्विज में आपके जो भी पार्ट होते थे मतलब क्वेश्चंस मोस्टली रिपीट होते हैं क्योंकि वो वन डे की न्यूज आपकी सेम सेम सी रहती है सर. अच्छा नेहा, यू टॉक्ड अबाउट दिस, एक बार इंटरव्यू के बारे में बताइए. हाउ डिड यू प्रिपेयर फॉर द इंटरव्यू, हाउ डिड इट गो, व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस डिड दे आस्क यू इन द इंटरव्यू? Interview is the most important part of this preparation journey, I can say that, because many students just those are having 20 marks above, 30 marks above, I have seen that they have not done well in interview and just missed the final cutoff. So just take it seriously, interview part is very important for your final selection, and I think confidence is the key, in one word I can say for interview, confidence is the key and your basic parts. Aur jo mujhse pucha tha sir last is wala interview jo abhi 2022 mein hua, that was very good sir, panel was very friendly, it means maine 5 interviews diye total sir IPS ke, and panel was always very friendly sir. So mere ko to means panel to hamesha अच्छा ही होता है, एंड उसमें काफी हेल्पिंग भी होते हैं सर वो, क्योंकि वो काफी एक्सपीरियंस्ड होते हैं, उन्हें पता होता है. और सर सबसे पहला तो उन्हें पता होता है कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है, आई थिंक वो मतलब वो शक्ल से आई थिंक पहचान लेते हैं, मुझे ऐसा लगता है सर. और दूसरा ये है कि मैंने काफी सच बोला था इस बार, मेरा जाते ही आई थिंक उन्होंने इंट्रो लिया था, और बिकॉज मैं मैरिड थी सो मैं साड़ी पहन के गई थी, सो दे वर वेरी इंप्रेस्ड with that, और उन्हें काफी लगा कि अच्छा आपका, तो उस बातों में शायद ये भी था कि ये मेरा फोर्थ, तो वो काफी इम्प्रेस थे कि आफ्टर मैरिज यू आर डूइंग सो यस, तो वो उस चीज से भी काफी इम्प्रेस थे. देन उन्होंने कहा था कि ओके वी विल आस्क यू जस्ट वट यू वॉन्ट, तो जो आप भी प्रिपेयर करके आओ वो बता दो, हम वही पूछेंगे. So okay. I was not expecting that question ki aap jo prepare, because I was preparing for the wide area because current affairs bhi hota hai, basics bhi hota hai, banking mein main tino bata di, main sir tino karke aayi thoda thoda, to wo kehte hai theek hai hum tino se ek ek question puchhenge. So that way means very friendly, and I that was very, I got I think 82 marks in interview, IPS PO, and 75 marks in SO. So and sir one more thing, my panelist was same, I think 3 panelists were same in SO, so they remembered me in my SO interview. And jab jo ek sir the, I think I remember that, unhone ek badi achhi baat boli, mera din ban gaya sir usse, unhone kaha ki Neha aapka PO wala interview bahut acha hua tha aur ye bhi bahut acha ja raha hai. So I was very happy at that time because panelist se baat sunna is not I was expecting. So yes sir, that interview part is very important for your final selection sir. And jo bhi unhone pucha, like mere se SO mein kafi professional knowledge ke puche, kyunki because M.Tech maine kiya hua tha, then उन्होंने उससे रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछे कि आपकी डिसर्टेशन इसमें थी, उससे रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछे,
So yes, your subject should be ready and about yourself. And yes, sir, ये important है. Banking तो है ये सर, because SO में मुझसे banking पूछा था. तो ऐसा नहीं कि professional knowledge पूछा था, banking भी पूछा था कि आप इतने साल से प्रिपेयर कर रहे हो, आपको banking अच्छे से आ गया होगा. तो फिर ऐसे भी करके question पूछ लिया था. तो yes sir, तो काफी friendly था sir और काफी अच्छा. बस confidence is the key, और confidence sir knowledge से ही आता है, I can say that. तो जब आपको पता है कि आपको आता है तो confidence अपने आप ही आ जाता है. So just prepare. आपकी जर्नी को समराइज करें तो मतलब स्टूडेंट्स के लिए कुछ टेक अवेज बताइए जो आपके जर्नी से कोई सीख सकते हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, एनीथिंग दैट दे कैन टेक अवे, यू नो सम ब्रीफ पॉइंट्स दैट दे कैन टेक अवे फ्रॉम जर्नी, जो भी आपके दिमाग में आया था कुछ फाइनल टिप्स को शेयर कीजिए. Sir, first of all, I want to say that this is after marriage. It's a preconceived notion that it's very difficult to clear any exam or prepare. But as I can say I'm an example in front of you that marriage is not a barrier in your selection. If you are determined to achieve your goal, marriage mere case mein barrier nahi bani. Even mereko support mila meri marriage se. My husband is very supportive sir. Even jo descriptive wala part hota tha, like essay hai, letter hai, so wo mujhe kai baar topics search karke dete the ki ye important hai, ye aap kar sakte ho. So I feel like meri strength of double hogi hai usse. कि अब मुझे मतलब ही took very interest in my studies कि अभी क्या कितना हो गया, कितने मार्क्स दिए आज. सो अभी मेरे को, बल्कि मुझे ऐसा लगता है शादी के बाद मुझे ये था कि मुझे मतलब करना है आज, तो कि पहले मुझे किसी को बताना नहीं होता था कि आज मैंने ये कर लिया वो कर लिया, अब मुझे बताना है कि हाँ मैंने दिए तो दिए, नहीं तो क्यों नहीं दिए. सो दैट वॉज वेरी सपोर्टिव एंड दैट वॉज वेरी आई कैन से दैट दिस रियली मोटिवेट्स मी कि अभी मुझे करना ही है. एंड यस सर, सो मैरिज इज डेफिनेटली नॉट अ बैरियर इन माय केस, बट यस आई कैन से इफ यू आर डिटरमाइंड, इफ यू हैव योर माइंड, इफ यू आर प्रिपेयर्ड इन योर माइंड दैट यू हैव टू क्लियर इट, देन यू विल क्लियर इट. और फिर आपके साथ जो आपके जुड़े हुए लोग हैं वो भी आपको उतना ही सपोर्ट करेंगे जितना कि आप अपने पढ़ाई को प्यार करेंगे, आई कैन से दैट. सो यस सर, मेरे माइंड में स्टार्टिंग से ही था कि मुझे करना है. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट सर, आई वॉन्ट टू थैंक माई होल फैमिली, माई पेरेंट्स, माई ब्रदर, माई सिस्टर. बींस अभी ये एक साल की जर्नी नहीं थी सर, ये मेरे लास्ट आई थिंक 4 or 5 ईयर्स की जर्नी थी. सो मेरी मदर ने बहुत सेक्रीफाइस किया है, मेरी फादर मीन्स एवरी माई फैमिली, ईच एंड एवरी फैमिली मेम्बर है सेक्रीफाइस लॉट फॉर मी. और वो चीज का मुझे बड़ा रहता था सर कि मुझे शादी से पहले सिलेक्शन लेना है, कि इन्हें प्रूव करना है, इनको प्राउड फील कराना है. तो वो चीज मेरे को बहुत पिंच होती थी कि जब नहीं होता था, कई बार लगता था कि छोड़ देती हूँ, नहीं हो रहा, शायद मैं इसके लिए बनी नहीं. जब 0.7 से रह गया फिर तो पक्का ही लगा कि शायद मेरे लिए नहीं है ये. बट फिर सर लगा कि इतना दूर आके छोड़ दू, जस्ट गिव इट लास्ट ट्राई. और फिर जैसे हस्बैंड आके, फैमिली बहुत सपोर्टिव मिली सर, माय इन लॉज आर वेरी सपोर्टिव. सो उन्होंने सपोर्ट किया, मेरे हस्बैंड ने इतना सपोर्ट किया. सो दैट्स व्हाई सर आज मैं यहाँ पे आपको इंटरव्यू दे रही हूँ, मैं अपना ड्रीम एक पूरा कर रही हूँ आपको इंटरव्यू देने का. सो यस सर, वो काफी सपोर्टिव रहा सर, और पूरा ईयर ही ये मेरे लिए काफी आई कैन से बहुत अच्छा रहा. और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, थैंक्स टू यू सर विद योर गाइडेंस, विद योर प्रिपरेशन, मीन्स जो भी आपने इतना अच्छे अच्छे लेक्चर देते हैं मोटिवेशन. और सर मैं वेट करती थी एग्जाम से पहले आज जो आपका मोटिवेशनल लेक्चर आते हैं वो पढ़ के और वो सुन के बड़ा मोटिवेशन फील होता था कि यार इतना कर रहा है अब कैसे नहीं होगा. सो मतलब वो बहुत अच्छा लगता था सर कि मींस बहुत सारे फैक्टर्स थे सर जो इस जर्नी में मेरे साथ रहे और आई थिंक लाइफ टाइम रिमेम्बर रहेंगे. और इतने सारे लोगों का साथ नहीं होता तो मैं नहीं कर पाती, तो थैंक्स टू ऑल देम. एंड यस सर, थैंक्स टू यू एंड वेरी शाइन टीम. वी आर रियली रियली प्राउड ऑफ यू नेहा, यू डिड वेल. Despite the challenges, I mean, I know of so many girl students who believe that marriage would be a hindrance, a barrier. You proved otherwise. So yes, there are apprehensions when we get into anything new, but your husband proved to be probably the biggest support system. Wonderful. Congratulations to you. Congratulations to him. Well done. Really well done. Kudos. And I really hope that you do well in your professional life, in your career.
you move from here, you get into bigger things, better things. The learning should never stop. You talked about 800, 900 words in a notebook of Hindu, right? Revise them. You come in handy in life. Yes, so wish you all the very best, Neha. It was really wonderful talking to you. I'm sure this discussion is going to help a lot of future aspirants. Wonderful. Yes. Really well done. We are proud of you. Thank you, sir. Thank you so much. It's such an honor, sir.